नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल देसी उपचार में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सूखी खांसी की समस्या से निपटने के लिए। अक्सर लोग खांसी की समस्या से काफ़ी परेशान रहते हैं और आपको बता दें कि सूखी खांसी होने से बहुत परेशानी होती है। इससे गले और पसलियों में दर्द होने लगता है। कफ सिरप पीने के बाद भी सूखी खांसी की समस्या ठीक नहीं होती है। आज हम आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका सेवन करने से आपकी खांसी की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो दिन में 3 बार 1 चम्मच शहद का सेवन करें। ऐसा करने से आपको खांसी की समस्या से आराम मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप सूखी खांसी की समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो प्याज के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार सेवन करें। ऐसा करने से आपको बहुत ही आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आधा कप उबले पानी में 1 चुटकी हल्दी और पिसी हुई काली मिर्च डालकर चाय की तरह पिएं। रोजाना इसका सेवन करने से सूखी खांसी की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दोस्तों, नींबू के रस में शहद मिलाकर दिन में 2 से या 4 बार सेवन करने से इससे सूखी खांसी की समस्या ठीक हो जाती है। साथ ही साथ गले की खराश से भी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे हमारे नुस्खे सूखी खांसी से निपटने के। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।